चंदा हर्बल न्यूट्रिशन में आज हम बात करेंगे लहसुन की। लहसुन सभी घर में पाया जाता है और उससे सभी परिचित होते हैं। सभी के घर में मसालों में लहसुन का खूब प्रयोग किया जाता है। पिज्ज़ा बनाना हो या कोई और सब्जी बनानी हो, उसमें लहसुन का प्रयोग करने से सब्जी का स्वाद और बढ़ जाता है। तो लहसुन जो प्याज की वनस्पति का ही एक पौधा है और लहसुन के फ़ायदे अनगिनत हैं। लहसुन के फ़ायदे सांस के विकारों में होते हैं। इससे पाचन विकार ठीक हो जाता है, उच्च रक्तचाप की समस्या कम होती है, हृदय रोग ठीक हो जाता है, कैंसर भी ठीक होता है और त्वचा विकार भी ठीक हो जाता है। आइए जानते हैं लोगों में कैसे हम लहसुन का प्रयोग करके आयुर्वेदिक तरीके से लाभ ले सकते हैं। सांस के विकार या दमा में लहसुन का प्रयोग। लहसुन दमा के रोगियों के लिए अत्यंत लाभदायक साबित हो सकता है। सांस आसानी से चले, इसके लिए लहसुन की एक पंखुड़ी गर्म करके नमक के साथ खाएं। दमा कम होने के लिए एक प्याली गर्म पानी में 2 चम्मच शहद और 10 बूंद लहसुन का रस लीजिए। सोने से पूर्व लहसुन की 3 कलियां दूध में उबालकर लेने से रात में दमा की तकलीफ काफ़ी हद तक कम हो सकती है। दमा से आराम पाने के लिए एक लहसुन बारीक पीसकर 120 मिलीलीटर माल्ट विनेगर में डालकर उबाल लीजिए। ठंडा होने के बाद छानकर उतनी मात्रा में शहद मिलाकर तैयार करें। यह रसायन 2 चम्मच मेथी के अर्क के साथ सोने से पूर्व लें। निमोनिया और उतनी मात्रा में शहद मिलाकर तैयार कर लें। निमोनिया में आराम पाने के लिए 1 लीटर पानी में 1 ग्राम लहसुन और 250 मिलीलीटर दूध डालकर उबालें। 1/4 होने तक उबालते रहें या दूध दिन में 3 बार पिएं। क्षय रोग में आराम पाने के लिए लहसुन दूध में उबालकर लेना चाहिए। इससे आपको निमोनिया या अस्थमा या सांस की जो भी परेशानी है उसमें लाभ मिलेगा। पाचन विकार में फ़ायदेमंद है लहसुन। लहसुन शरीर से विषाक्त पदार्थों को बाहर निकालने में मदद करता है। पाचन रस का स्त्राव अच्छा करता है, जिससे आंतों की सर्पिल हलचल में गति मिलती है। किसी भी पाचन विकार में लहसुन का दूध या पानी के साथ अर्क लिया जा सकता है। आंतों के जीवाणु संक्रमण में लहसुन के इस्तेमाल से सादा मिलता है। यह कब्ज़नाशक भी है और हर रोज़ लहसुन की 2 गांठें खाने से अत्यंत लाभ होता है। कोलाइटिस, पेचिस में लहसुन की 1 कैप्सूल खाना ही लाभप्रद होता है। पेट के सभी रोगों से राहत पाने के लिए लहसुन एक हिस्सा सेंधा नमक और घी में भुना हुआ हींग 1/4 हिस्सा अदरक के साथ लेने से बहुत लाभ होता है। उच्च रक्तचाप में लहसुन का प्रयोग। लहसुन के उचित उपयोग से रक्त वाहिकाओं के ऊपर आने वाला दबाव और तनाव कम हो जाता है। नाड़ी और हृदय के कंपन की गति भी कम हो जाती है। उच्च रक्तचाप के उपचार के लिए लहसुन की तेल की 6 बूंदें 4 चम्मच पानी के साथ दिन में 2 बार लेना चाहिए। बढ़ा हुआ रक्तचाप कम करने के लिए लहसुन, पुदीना, जीरा, धनिया, काली मिर्च और सेंधा नमक से बनी हुई चटनी का प्रयोग भी लाभप्रद होता है। हृदय रोग में लहसुन का प्रयोग। लहसुन के नियमित सेवन से रक्त वाहिकाओं में जमा हुआ कोलेस्ट्रॉल आसानी से निकलने में मदद होती है और दिल का दौरा आने की संभावना भी कम हो जाती है। यदि किसी को दिल का दौरा आने की संभावना है तो उसे प्रतिदिन 5 से 6 कली अवश्य लेनी चाहिए। दूध के साथ लहसुन लेना भी सेहत के लिए काफ़ी लाभप्रद होता है। कैंसर में भी लहसुन बहुत फ़ायदेमंद होता है। कैंसर में लहसुन का नियमित सेवन जारी रखने से सफ़ेद रक्त कोशिकाओं की संख्या बढ़ती है तथा कैंसर की कोशिकाओं की बढ़त कम हो जाती है। त्वचा विकार में भी लहसुन फ़ायदेमंद है। कील और मुहासे कम होने के लिए चेहरे पर नियमित लहसुन लगाना चाहिए। त्वचा पर जहाँ दाग का प्रकोप हुआ वहाँ लहसुन रगड़ने से वह खराब त्वचा जलकर ठीक हो जाती है। लहसुन रक्त को शुद्ध करता है तथा रक्त से विषैले तत्वों को दूर करता है। जख्म और दाग को दूर करने के लिए जीवाणुहीन साफ पानी में लहसुन का रस 3:1 इस मात्रा में मिलाकर लगाएं। काली खांसी, रक्त दोष, गलझिल्ली, बहरापन, कुष्ठ रोग, गठिया, बवासीर, यकृत, पित्ताशय के विकार के रोगों के लिए लहसुन बहुत लाभदायक है। अगर आपको हमारी जानकारी अच्छी लगी हो तो आप हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।